हम लोग पहुंच चुके हैं ले, और हमें यहाँ पहुंचने में लगभग हमें 12 घंटे लग गए यार। 8:30 या 9 बजे के आसपास हम लोग पहुंचे। अब देखो बाइक यहाँ पे खड़ी की है, ये खड़ी है मेरी हिमालयन, और आदर्श भाई की खड़ी है इस तरफ। ठीक है, वो तो रिपेयरिंग के लिए जानी है, अभी ठीक होगी यहीं पे। ये हमारा गेस्ट हाउस है, इस गेस्ट हाउस का नाम है दोरजे गेस्ट हाउस। मैं यहाँ पे पहले भी 2 बार रुक चुका हूँ आके। दोरजे भाई से भी मिलवाएंगे आपको, जिस पिछली बार जब आया था तो उनसे मिलवाया था, याद होगा अगर पिछले साल की वीडियो अगर आप लोगों ने देखी हो ले की, तो उन्हीं के गेस्ट हाउस में रुके हुए। धूप निकली हुई है, 7 डिग्री के आसपास का टेम्परेचर है। एक बार थोड़ा सेटल हो जाते हैं, नहाते धोते हैं, फ्रेश होते हैं, फिर दोबारा मिलते हैं आपसे, है ना। चलो नहा धो के गाइज मैं रेडी हो गया हूँ बिल्कुल। अब जाके थोड़ा सा रिलैक्स हुआ हूँ। देखो आपको रूम दिखा दूँ अपना, ये है हमारा रूम आज के लिए। डबल बेड है, टीवी लगा है, कबर्ड है, ये इधर दोनों तरफ विंडोज़ हैं। एक वहाँ पे ये किचन कम स्टोर रूम टाइप कह लीजिए, यहाँ पे अपना लगेज रखा हुआ है हमने सारा। और इस तरफ वॉशरूम है जिसमें आदर्श भाई अभी नहा रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे वीडियो की चल रही है अपलोडिंग। जो डे 2 था, हम लोग मनसर लेक से श्रीनगर आए थे, वो यहाँ पे अपलोड हो रहा है। आते ही मैंने इसको अपलोडिंग पे लगा दिया। तो गाइज ये था कि 2-3 चीज़ें बता दूँ आपको। जोजिला पास का रास्ता बहुत ज़्यादा ख़राब है, और उसके बाद क्या है कि 2 तरह से रास्ता खोलते हैं अभी। एक बार इधर का ट्रैफिक खोलते हैं जो कि ले से जाता है, और एक बार उधर का ट्रैफिक खोलते हैं, एक दिन छोड़ के एक दिन ऐसे। तो कल फ्राइडे था तो उधर से आने वाला ट्रैफिक था, और आज इधर से जाने वाला ट्रैफिक है। आज उधर वाले लोगों को रोक के रखेंगे ये। तो ये सब आप लोग ध्यान रख के आइएगा, और अपने हिसाब से अपने डेज उस हिसाब से लेके आइएगा कि भाई कहीं पर भी आपको रुकना पड़ जाएगा। जैसे रात को हमें वहाँ पर रोक लिया था इन्होंने मीनामर्ग में, और वो कह रहे थे सुबह छोड़ेंगे, बट फिर थोड़ी देर बाद छोड़ दिया था क्योंकि हम लोग आ रहे थे जोजिला की तरफ से। लेह वाले जो लोग थे उनको नहीं छोड़ा था। तो ये सब चीज़ें आप लोग ध्यान रखिएगा। रोड जोजिला का बहुत ख़राब है, बड़े बड़े गड्ढे हैं अभी भी। कोई छोटी गाड़ी आप अगर लेके आ रहे हैं तो उस तरह से ध्यान रखिएगा। SUV लाएँ तो ज़्यादा अच्छा है। ठीक है, अभी ये थोड़ी देर रेस्ट करेंगे। ब्रेकफास्ट आ रहा है, वैसे ब्रेकफास्ट करके फिर थोड़ी देर रेस्ट करेंगे। दोपहर को जाएंगे आदर्श की बाइक को रिपेयर कराने मैकेनिक के पास, उनसे कुछ जुगाड़ करवाएंगे उसके बाद। और फिर बाइक की थोड़ी वॉश कराऊंगा, अपनी भी वॉश कराऊंगा, इनकी भी वॉश होनी है। और हाँ, साथ में एक हमें परमिट भी अप्लाई करना है यहाँ से DC ऑफिस। शायद आज शाम को जाएँ या फिर कल जाएँ, वो भी दोरजे भाई लेके जाएंगे हमें। ठीक है, तो 7-8 दिन का परमिट अप्लाई करेंगे। उसके बाद फिर हमारा परसों से शुरू हो जाएगा पूरा लेह लद्दाख को एक्सप्लोर करने वाला पूरा ट्रिप। ठीक है जी, अभी तक के लिए ये था। टेम्परेचर बता दूं, 7 डिग्री का टेम्परेचर है, धूप बहुत तेज़ है। फुल स्लीव्स के कपड़े मैंने देखो पहन रखे हैं क्योंकि धूप से हाथ हो जाएंगे काले, और सनस्क्रीन भी मैंने लगा रखी है फेस पे। ठीक है, तो ये सब चीज़ें आप भी ध्यान रखिएगा। धूप बहुत ही तेज़ है। कपड़े हमारे कुछ गीले थे तो हमने यहाँ सुखा दिए बाहर। अभी गाइस हम लोग जा रहे हैं आदर्श की बाइक को रिपेयर कराने। एक मैकेनिक से बात हुई है यहाँ पे, वो कह रहा है कि एक बार लेके आओ, मैं कुछ जुगाड़ बना दूंगा। और ये है हमारा गेस्ट हाउस, दोरजे गेस्ट हाउस, अपर तुकचे लेह लद्दाख। ठीक है जी, अपर तुकचे एरिया है जिसमें यह है गेस्ट हाउस, और ये वाला हमारा रूम है। इसमें वैसे 12-13 रूम है, पर अभी वो अंडर कंस्ट्रक्शन है, काम चल रहा है। इधर भी पार्क कर सकते हो, यहाँ भी। यहाँ बाइक है, ये इन्हीं की गाड़ी खड़ी हुई है। और बाइक की वॉशिंग करानी है यार, देख रहे हो क्या हालत हो रही है इसकी। करवाते हैं वॉशिंग यार। चले चलो फटाफट चलो। SNM हॉस्पिटल के सामने जाना है हमें। चले आ जाओ। वो एक साइड का पैर रखने में भी दिक्कत हो रही है ना भाई को। ये रास्ता ना मार्केट की तरफ जाता है, यहीं से। ठंड है भैया यहाँ तो। जैकेट पहनी है मैंने, नहाना धोना किया, और डीकैथलॉन की वार्म वाली पैंट पहनी है। और वहाँ सोनमार्ग में ना गाइस, ग्लव्स ना पहनने से ना देखो हाथ कैसे काले हो गए हैं, आधे काले आधे सफ़ेद दिख रहा है। बाइक यहाँ पे रेंट पे मिलती हैं, बहुत सारी जगह, यहाँ पे बहुत सारी शॉप्स हैं। यू टर्न लेना पड़ेगा यहाँ से आगे से।
ले की मार्केट में एंट्री है गाइस, ये सामने से ना, उधर से भी है वैसे तो, बट ये यहाँ से सामने से आई है तो दिखा रहा हूँ आपको। और सामने के नज़ारे देख रहे हो भाई साहब। टाइम हो रहा है अभी 12:35। और देखो माउंटेन्स कैसे दिख रही हैं, इधर मौसम ख़राब दिख रहा है पूरा। ले की मार्केट देख लो। अब यहाँ से भी मार्केट की एंट्री आएगी, भी दिखाता हूँ। 2-3 जगह से एंट्री है मार्केट की ना। और यहाँ से बिल्कुल सामने ले पैलेस भी दिखाई देता है। ये देखो जी, वो सामने ले पैलेस भी दिख रहा है। मार्केट है ये। तो अभी मार्केट तो जान ही रहे, पहले जो काम है वो ख़त्म करवा जाते हैं, बाइक रिपेयर हो जाए, फिर थोड़ा सा स्ट्रेस जो है ना लाइफ में, वो थोड़ा सा रिलीफ होगा हमारा। गर्म कपड़े बिक रहे हैं यहाँ पे सब, ये तिब्बती लोग हैं। वॉशिंग भी होती है क्या भैया? वॉशिंग सर्कल से लेफ्ट साइड। अच्छा, और वैसे इंजन ऑयल वगैरह चेंज कर देते हो? जो टूटा हुआ है हाँ। अटैकर बाइक ऊपर। आप कहाँ के हो भैया? मैं पंजाब से। हाँ, आवाज़ से लग रहे थे। कहाँ से? पंजाब से? मैं गुरदासपुर से। गुरदासपुर? अच्छा। कल उसमें लेके आए कैंपर में बाइक पूरी? स्टार्ट नहीं होगी। स्टार्ट तो थी, पर वहाँ से है ना, सोनमर्ग से लेके आए हैं। सोनमर्ग में टूटा है कैंपर, वहीं से किया था। स्टार्ट नहीं होगी तो इसकी वजह से लाके। हाँ, इसकी वजह से पैर नहीं रखा जा रहा ना। आ गए हैं भाई साहब हम ये मैकेनिक के पास। भैया हैं, काम हो जाने दो फिर आपको बताता हूँ। ये मैकेनिक की शॉप है इनकी, SNM हॉस्पिटल के सामने। तो किसी तरह की कोई दिक्कत हो आप लोग यहाँ आ सकते हो। मुझे भी किसी ने रेफरेंस दिया था इनका। भैया तो ना की है मेरा काला? अच्छा, काला भाई। तो ये काला भाई हैं, यहाँ पे मैकेनिक हैं। और ये देखो इन्हीं की मतलब वर्कशॉप है ये। इन्होंने कुछ सेटिंग बना रहे हैं, देखो इसकी ना, ये कुछ ऐसा जुगाड़ कर देंगे जिससे ये बाइक दिल्ली तक चली जाएगी आराम से। कौन सी वाली बाइक का लगाया पार्ट ये? R15 का। बन जाए बात तो बढ़िया है, काम हो जाएगा हमारा। पत्ती वत्ती लगा के कुछ सेटिंग बना रहे हैं। ये पूरी वर्कशॉप है इनकी, बाइक की सर्विस सब करते हैं यहाँ पे। हिमालयन की भी ना हम जनरल चेकअप करवा रहे हैं, सर्विस एक बार भैया देख रहे हैं इसको। और अभी हमारे भैया ने चला के देखा है, बता रहे हैं कि कौन सा इसका टाइट चल रहा है। मुझे भी खैर थोड़ा सा हैंडल इसका टाइट लगता है, तो मैंने कहा एक बार खोल के चेक करवा लेते हैं। अगर कोई इशू हुआ तो चेंज करा लेंगे, रिस्क लेने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि हम लोग ऐसी जगह पे आए हुए हैं। बाकी इसकी वॉशिंग होएगी तो और बेटर हो जाएगी थोड़ी। चेन वेन क्लीन हो गई है। पीछे के इसके जो हैं डिस्क पैड हैं वो कह रहे हैं ख़त्म होने वाले हैं, वो डलेंगे। आगे वाले में चेंज करवा के आया था। और दूसरी तरफ को लगा। आदर्श की MT का हो गया काम पूरा। देखो जी क्या बढ़िया जुगाड़ बनाया भैया ने। ये पहले वाले से भी ज़्यादा स्टडी हो गया है अब ना, बिल्कुल नहीं हिलेगा। और इसका ये करवा रहा है, इंजन ऑयल वगैरह चेंज करा रहा है। लगभग चल गई है इसकी 3500 किलोमीटर। गाइस बाइक का काम तो हो चुका है, कॉन्सेप्ट डल गया है इसका नया। अब थोड़ा सा हैंडल इसका फ्री हो गया है। मुझे ना पहले हैवी लगता था, अब मैं जा रहा हूँ इसकी वॉशिंग कराने। आस पास ही बताया कहीं पे होती है वॉशिंग। कितने ढूंढूं भाई? वॉशिंग सेंटर में आ चुका हूँ मैं। सीट उतार लेते हैं इसकी। भैया कितने पैसे लेते हो? 200? इसके भी? गाड़ी के भी 200? हाँ हाँ, कितने पैसे? पैसे कितने? पैसे कितने? ये धुलवानी है मुझे। हाँ अच्छा, दो। तो हेलो गाइस, आज व्लॉग की शुरुआत मैंने की। शुरुआत तो क्या 20 से ही स्टार्ट किया मैंने। 3:30 बज चुके हैं और अभी हम लोग हैं ले में। और खुशी की बात यह है कि अभी हमारी ये बाइक, भैया की बाइक वाश हो रही है, देख सकते हैं आप। और मेरी भी बाइक अभी वाश हो रही है। तो आप लोग ने पिछले मतलब वीडियोस में देखा होगा कि बाइक का मैं छोटा सा एक एक्सीडेंट हो गया था। तो एक्सीडेंट एक्चुअली नहीं हुआ था, थोड़ा सा बाइक मेरा गिर गया था, जिसके चलते ये वाला लीवर पूरा ब्रेक हो गया था। तो गियर लीवर मतलब काम में आ नहीं पा रहा था, जिस चलते बाइक को हमें टो करके लाना पड़ा सोनमर्ग से। और इसका पार्ट्स भी कहीं अवेलेबल नहीं था, बट ले में ये सारा चीज़ मिल गया मुझे।
सारा काम हो गया। जैसे मैंने इंजन ऑयल चेंज करा लिया था, ब्रेक और शॉकर का ऑयल लीक था वो सारा काम करा लिया था। इवन भैया के भी बाइक में कॉन्सेट का काम हुआ था और बेसिक मेंटेनेंस का जो भी काम था जो कि राइड में उसका हेल्पफुल होगा वो सारा काम हुआ था। ओवर एक्टिंग के 50 रुपये कटेंगे। अरे बाबू कैसा लग रहा है बाइक ठीक करा के? बहुत ही अच्छा। कितना बड़ा स्ट्रेस था ना जो हमारे दिल दिमाग पे चल रहा था, वो काम निपट गया अभी है। ऐसा स्ट्रेस तो अभी तक लाइफ में भगवान के आशीर्वाद से कभी हुआ नहीं था। चलो बढ़िया रहा कि बाइक का काम हो गया है। साथ में यहाँ पे डेटा कॉपी हो रहा है, वीडियो एडिटिंग करने बैठूंगा। और हम लोग आए तो आते ही हमारा लंच आ गया। वैसे देखो ये राइस है, दाल है जी, चपाती हैं, सैलेड लेके आ रहे हैं अभी भैया नीचे से। लंच का टाइम है, वैसे लेट हो गए हम काफ़ी। लंच कर लेते हैं फिर दोबारा से मिलेंगे एक बार शाम को, है ना। आज यहीं पे हम, ठीक है, ओके। ये हमारे भैया हैं सोमेश जी। सोमेश नाम है ना आपका? सुरेश सर। सुरेश, यार मैं नाम भूल जा रहा हूँ बार बार आपका। अचार दीजिएगा। अचार सर जी। गाइज ये देख रहे हो आप लोग, ये एक मसाजर है, बॉडी मसाजर। ये ना हमारे आदर्श बाबू इसको लेके आए हैं और जैसे ही कमर वमर में दर्द महसूस होता है ना, शोल्डर्स में, तो इससे हम लोग इसको लगा के सॉकेट में इसको इससे मसाज कर लेते हैं भैया। काफ़ी रिलैक्स मिलता है, तो ये बहुत अच्छी चीज़ लगी। आदर्श भाई थैंक यू है इसके लिए आपको। अरे काफ़ी लंबा राइड होता है तो बैक पेन भी हो जाता है और थोड़ा सा बम पेन भी हो जाता है, तो उसके लिए काफ़ी रामबान इलाज है। हाँ, हमारा आ गया डिनर गाइज आज का। ये मिक्स वेज की सब्जी है और साथ में चपाती हैं। सिंपल खाना है, कुछ नहीं, हम ज़्यादा कुछ नहीं ले रहे हैं आज अपने डिनर में। तो इसी के साथ ही आज का दिन यहीं पे हमारा ख़त्म होता है। डिनर करेंगे और सो जाएंगे। अभी भी हम लोग सो रहे थे क्योंकि कल रात से, पूरी रात से हमारी नींद पूरी नहीं हुई थी और काफ़ी ज़्यादा ठंड था, तो ऐसे भी अभी भी ठंड लग रही थी। भैया जैकेट पहनी है, आ जाओ भैया, खुला हुआ। आओ जी आओ जी। सुरेश भाई सब अचार लाए हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। पानी दीजिएगा बॉस। जग दे थोड़ा सा गर्म दे देना, थोड़ा सा गर्म पानी। हाँ अच्छा रहेगा। तो गाइस यही था आज का दिन। आप लोगों ने जो देखा, आदर्श भाई की बाइक होगी रिपेयर। कल हमारा बनेगा परमिट। कल हम जाएंगे लोकल लेह को एक्सप्लोर करने, 2-3 जगह यहाँ पे वो देखेंगे। कल भी रेस्ट करेंगे क्योंकि अभी तक भागदौड़ी चल रही है पूरी। उसके बाद परसों यहाँ से निकलेंगे धुआंधार अपने ट्रिप को एडवेंचरस बनाते हुए वादियों में लद्दाख को एक्सप्लोर करेंगे। लद्दाख की वादी आप लोगों को देखने को मिलेंगी परसों से। एक एपिसोड और आएगा अभी उसके बाद से। आदर्श जी हाँ, चलिए गुड नाइट बोल दीजिए सभी को। गुड नाइट सभी को। और सभी को थैंक यू बोल दीजिए। आपकी बाइक के लिए काफी सब लोगों ने इतना कमेंट किया और पूछा, मतलब उसके लिए बाइक के लिए काफी कंसर्न थे लोग इंस्टाग्राम पे। लेकिन बाइक यहाँ पे रिपेयर हो गई। ये अच्छा डिसीजन रहा कि अपन लोग यहाँ पे आ गए क्योंकि पार्ट्स इसका अवेलेबल हो नहीं पा रहा था। हाँ, जो गाइस वो पार्ट था बाइक का, वो यामा से सब जगह हमने चेक कर लिया, वो मिला नहीं। वो जुगाड़ से ही बात बन पाई उसकी। चलो खैर, जो होता है अच्छे के लिए होता है। बाकी सब ठीक है, मिलते हैं कल सुबह। बाय बाय, गुड नाइट, ख्याल रखिए अपना। हम सब ठीक हैं, ठंड में आ गए हैं गर्मी से, अब ठीक लग रहा है। खाना खाएंगे, सो जाएंगे। बाय।